ये गाय और इसका मुन्ना दोनों अपने घर के बाहर एक गड्ढे को खोदते हैं और दोनों एक गेंदे का फूल के पेड़ को लगा देते हैं। फिर उस पर पानी डालते हैं। धीरे धीरे गेंदे के पेड़ में बहुत सारे फूल खिलने लगते हैं। लेकिन एक दिन यह हरामी बंदर आ जाता है और आरी से गेंदे के पेड़ को नष्ट करने लगता है। गाय ये सब देखकर रोने लगती है और बंदर के पास आती है। लेकिन बंदर ताकतवर होने के कारण गाय को बहुत मारता है और गाय घायल होकर जमीन पर गिर जाती है। मुन्ना दूर खड़ा ये सब देख रहा होता है और तुरंत पुलिस को फोन लगा देता है। पुलिस को सारी बात बताता है। फिर पुलिस वाले मुन्ना की बात को मान लेते हैं और उस हरामी बंदर को पकड़ कर ले जाते हैं। ये क्या, अभी तक आप लोगों ने इस बेचारे मुन्ने के लिए सब्सक्राइब नहीं किया?